भाई वाह। ओए स्वाद आ गया जी स्वाद। अरे ये क्या कर रही है? रोटी का मुंह पोंछ रही है। आपके पास ऑयल रिमूवर क्रीम तो होगा ही, उसे लगा लो रोटी पे। कमाल जी कमाल है। कर रहा जी खाना? ओके। ओए शुक्र है तेरा। आपने पिंडी चना तो लिया ही नहीं? इट्स टू ऑयली। अरे देख, गांव का घी है, हेल्थ के लिए A1 है, थोड़ा सा ट्राई करके देखो आप। खाओ खाओ। क्यों डाला मेरे प्लेट में? आई हेट पीपल टचिंग माई प्लेट। अरे तो ठीक है जी, मत खाइएगा, जबरदस्ती थोड़ी है। कौन सी बड़ी बात हो गई? शाबाश, वाह जी वाह, मजा आ गया जी। आ जा। और तो हंस कर रहा है, जा पानी लेके आ ठंडा। क्या हुआ जी? बगल का लगता है जी। I can't do this anymore. अजी कुछ नहीं होता, इतने मसाले और बॉयल होने के बाद क्लीन हो गया होगा, टेंशन मत लो जी। आप खाओ चुपचाप। आप प्लीज उस ड्राइवर को फोन कीजिए। बबलू को? हाँ। वो तो बेचारा सो भी गया होगा अभी तक। लाइए, मुझे दीजिए। शंकर, देख कहीं सांप तो नहीं आ गया? सांप? एक मिनट, ये लीजिए, मर गया जी। आपसे मसला मत करो। कॉकरोच मैडम, मुझे इन सब चीजों की आदत नहीं है। कॉकरोच इज द वर्स्ट थिंग। और चुप करो बस, हो गया मजाक। आप फोन करो जी, फोन। का फोन? मैं जी अभी आप ही को तो दिया था। हाँ। जी यही होगा जी, कहाँ जाएगा? आई एम रियली वेरी सॉरी भाई साहब, मुझे नहीं पता नहीं कैसे ये फोन मेरे हाथ से। जी कोई बात नहीं जी, ये तो गिरता रहता है, वारंटी में है, बनवा लूंगा दिल्ली जाके। ठीक हो जाएगा। अजी एक बार तो ये कमोड में गिर गया था, मुझे लगा गया। लेकिन 2 दिन में बना के दे दिया उन लोगों ने। अब ड्राइवर को कैसे फोन करेंगे? मैं भी यही सोच रहा था जी, मुझे लगता है मुझे वहां जाके देखना पड़ेगा। और जिज्जर सिंह जी जी, और कोई सवारी वारी मिलेगी इधर? कोई स्कूटर स्कूटर तो नहीं जी, साइकिल है साहब जी। साइकिल वो भी चलेगी? भेजो उसको। हाँ जा बेटा सन्नी, साइकिल निकाल के ला। लेके आ बेटा जल्दी। मैं भी चलूं साथ में? अजी आप कहाँ जाएंगे, आप यहाँ पे वेट करो, आराम करो, मैं पता करके आता हूँ। लग गया? ना जी कोई आवाज नहीं आ रही। मामा जी, मैं भी जाऊंगा साथ में। तो चला जा बेटा। चल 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 बेटा, चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा। आई आई शाबाश। आई यार, तो बैठना नहीं तो साइकिल, हाँ ऐसे। आई शाबाश।